डिजास्टर मैनेजमेंट डिपार्टमेंट पीडीएम में, और इस पर पूरे पंजाब से सब लोग अप्लाई कर सकते हैं। क्वालिफिकेशन जो रिक्वायर्ड है वो है जस्ट इंटरमीडिएट, यानी कि अगर आपने 12 साल तालीम कंप्लीट कर रखी है तो आप इस पर अप्लाई कर सकते हैं। उसके साथ आपकी टाइपिंग स्पीड होनी चाहिए 25 वर्ड्स पर मिनट इन इंग्लिश, और आपको कंप्यूटर आना चाहिए, तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं। मेल के लिए एज लिमिट है 18 से 30, फीमेल के लिए 18 से 33, और जो इसका रिटन टेस्ट होना है उसमें 80% एमसीक्यूज जनरल एबिलिटी के आने हैं, जिसे हम वन पेपर कहते हैं। वन पेपर मतलब इसमें जीके है, पाकिस्तान स्टडीज, करंट अफेयर्स, इस्लामिक स्टडीज, जियोग्राफी, बेसिक मैथ, इंग्लिश, उर्दू, एवरीडे साइंस। 9 सब्जेक्ट ये हो जाते हैं, और 10वां सब्जेक्ट है एमएस ऑफिस एंड कंप्यूटर रिलेटेड पोर्शन, जिसमें से 20% एमसीक्यूज आने हैं। तो आप सबसे पहले पीपीएससी की वेबसाइट पे जाएंगे और ऑनलाइन अप्लाई के ऑप्शन में जाकर इस सीट पर अप्लाई कर देंगे। अप्लाई करने की लास्ट डेट है 22 दिसंबर। इससे पहले भी जूनियर क्लर्क की सीटें अनाउंस हुई थी एड नंबर 44 में, जिस पर अभी भी आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। 8 दिसंबर तक इस पर अप्लाई किया जा सकता है। इससे पहले एड नंबर 42 की सीटें जिस पर अप्लाई किया जा चुका है बोर्ड ऑफ रेवेन्यू पंजाब, वो भी जूनियर क्लर्क की 25 सीटें थी, और उससे पहले एड नंबर 41 में 22 सीटें थी जूनियर क्लर्क की, और ये थी लेबर एंड ह्यूमन रिसोर्स डिपार्टमेंट में। और इससे पहले एड नंबर 39 में भी जूनियर क्लर्क की 90